हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं बोया M1 माइक का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। क्योंकि इस माइक को जब मैंने खरीदना था तो मैंने यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी वीडियोस देखी कि कौन सा माइक सबसे अच्छा रहेगा एक नए यूट्यूबर के लिए। तो दोस्तों जो वीडियोस मुझे देखने को मिली वो सबसे ज़्यादा बोया M1 माइक की देखने को मिली। तो दोस्तों मैंने इसी माइक को ऑर्डर कर दिया अमेजोन से। तो दोस्तों आज हम देखेंगे कि क्या वाकई में ये माइक सबसे अच्छा है एक नए यूट्यूबर के लिए, जो कि इसकी प्राइस रेंज है वो भी कम है और इसकी वॉइस क्वालिटी जैसे हमें बताई जाती है कि वो भी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। तो दोस्तों अभी तक तो फिलहाल मैंने इस माइक को ओपन नहीं किया है, ना ही मैंने इसको यूज़ किया है। तो दोस्तों आगे हम देखेंगे कि इसकी वॉइस क्वालिटी कैसी है, वो भी मैं आपको चेक करके बताऊंगा और इस बॉक्स में हमें क्या क्या मिला है इस माइक के साथ। तो दोस्तों सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल रंग के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन जरूर दबाएं, ताकि आपको ऐसी टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने को मिलती रहे और साथ ही आपको बेस्ट प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग भी आपको यहाँ पे देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस बॉक्स में ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें इसमें क्या क्या दिया गया है अमेजोन की तरफ से। तो सबसे पहले मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये अमेजोन का जो मैंने पैकिंग ओपन की है इसमें से हमें बोया M1 का माइक मिला है साथ में, और साथ में हमें दिया गया है इसका बिल पे आप देख सकते हैं कि ये माइक मुझे 780 रुपये का पड़ा है, जो कि 1250 रुपये इसका MRP के आसपास हमें देखने को मिलता है अमेजोन पे, लेकिन ये थोड़ा सा डिस्काउंट मुझे मिला। अगर आपको भी ये खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप इसको प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस बॉक्स में से हमें क्या क्या देखने को मिलता है, क्या क्या हमें इस बॉक्स में दिया गया है, इसको भी हम ओपन करके देखेंगे। तो उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे हमें एक बारकोड स्कैनर भी दिया जाता है अमेजोन की तरफ से, जहाँ से आप इसको स्कैन करके देख सकते हो कि ये जेन्युइन प्रोडक्ट है कि नहीं या फिर एक फेक प्रोडक्ट है। दोस्तों आप आसानी से यहाँ पे अपने कैमरे के साथ स्कैन करके देख सकते हो। दोस्तों अभी मैं फ़िलहाल के लिए इसको ओपन करके देखता हूँ और देखते हैं इस बॉक्स में से हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो दोस्तों इसमें एक यूज़र गाइड भी आपको देखने को मिल जाती है, जहाँ से आप इसको यूज़ किस तरह से करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस वीडियो में तो मैं आपको सब कुछ बता दूंगा कि आपको किस तरह से इसको यूज़ करना है और किस तरह से इसको आपको सेटअप करना है। बैग में से हमें देखते हैं कि क्या क्या निकलता है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको देखने को मिल रहा है एक माइक। तो दोस्तों ये जो माइक है इसकी जो वायर हमें देखने को मिल रही है, अच्छी खासी लंबी वायर देखने को मिल रही है। इसको आप कहीं पे भी दूर भी अगर आपको यूज़ करना है या रिकॉर्ड करना है अपनी वीडियो को, वो आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो वायर है इसकी ये 20 मीटर की वायर है, अच्छी खासी लंबी वायर है और इसकी क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी देखने को मिल रही है। तो और इसमें हमें क्या मिला है वो भी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों ये है कि इसकी एक बैटरी और ये इसमें कुछ भी नहीं है। दोस्तों इसका जो क्लेम पे अगर आपको किसी और एम्पलीफायर के साथ इसको यूज़ करना है तो वो भी इसका कन्वर्टर आपको साथ में दिया गया है। तो दोस्तों इसको भी ओपन करके देखते हैं इसमें हमें और क्या दिया गया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जहाँ पे हमें कॉलर क्लिप भी दी गई है। जब आपको अपने कॉलर के साथ इसको अटैच करना है आपको किस तरह से करना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों इस क्लिप को आपको किस तरह से अपने माइक के साथ अटैच करना है वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। आप देख सकते हैं कि ये जो क्लिप है ये प्योरी मेटल की है, अच्छी खासी इसकी क्वालिटी है। तो इसको माइक के साथ आपको किस तरह से अटैच करना है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप माइक के ऊपर देख सकते हैं कि ये यहाँ पे हमें बैटरी डालने का ऑप्शन दिया गया है, जिसका ओपन क्लोज का क्लेम पे इसको आप ओपन करके इसमें बैटरी इंसर्ट करनी पड़ेगी आपको जब आपको इसको यूज़ करना है। तो दोस्तों जब भी आपको बैटरी अंदर डालनी हो तो थोड़ा सा धागा बाहर रख लें, ताकि जब आपको बैटरी बाहर निकालनी हो तो आप उसको आसानी से बाहर खींचें और आपकी जो बैटरी है वो बाहर की तरफ आ जाए। तो मैंने उसी तरह से इसमें बैटरी को इंसर्ट कर दिया है। तो अब मैं इसको बंद कर देता हूँ और अब हम करेंगे इसकी वॉइस क्वालिटी को चेक। जैसा कि हमें यूट्यूब पे दिखाया जाता है कि भाई ये सबसे अच्छा माइक है वॉइस के मामले में अगर आप एक नया यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने जा रहे हो तो दोस्तों मैं अभी फर्स्ट टाइम इसकी वॉइस की क्वालिटी को चेक करने जा रहा हूँ। तो अब हम वीडियो में आगे की जो आवाज़ सुनेंगे वो इस माइक के ज़रिए हमें सुनाई देने वाली है। तो आप देखिएगा कि कितना फ़र्क पड़ता है अगर आप इस माइक का यूज़ करते हैं अपनी वीडियोज़ में। तो दोस्तों मैंने अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो इसी माइक से रिकॉर्ड की जा रही है और अब आपको पता चल गया होगा कि कितनी अच्छी वॉइस क्वालिटी है अगर आप इस माइक का यूज़ करते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने देखा कि बोया M1 माइक के साथ हमें कौन कौन सी चीज़ें दी जाती है और अमेज़ॉन की तरफ से जो हमें कितने रुपीज़ का मिलता है। तो साथ ही आपने वॉइस क्वालिटी को भी चेक कर लिया होगा। अभी भी आप जो आवाज़ सुन रहे हैं वो बोया M1 माइक की द्वारा ही रिकॉर्ड हो रही है। तो दोस्तों अब आपको पता चल गया होगा कि क्यों हर एक यूट्यूबर इसी माइक को प्रेफर करता है एक नए यूट्यूबर के लिए, क्योंकि ये अच्छी प्राइस रेंज में आपको अच्छी क्वालिटी भी देता है।
तो दोस्तों अगर आप इस प्रोडक्ट को ख़रीदना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहाँ से आप डायरेक्टली इसको परचेज़ कर सकते हैं। आपको डिस्काउंट भी अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा अमेज़ॉन की तरफ से। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में, नई अनबॉक्सिंग के साथ, नए प्रोडक्ट के साथ और नई एक टेक्निकली न्यूज़ के साथ। तब तक के बाय बाय, टाटा, टेक केयर, और जाते जाते चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।